अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अब्बास रमज़ान और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिकल डीएनए यूट्यूब चैनल। दोस्तों, डीसी पंखे की रिपेयरिंग एक अहम अमल है जो पंखे की कारकर्दगी को बेहतर बनाने में एक अहम किरदार अदा करता है और मददगार साबित होता है। अगर आपका पंखा बिल्कुल बंद हो गया है या बिल्कुल अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहा है तो उसकी रिपेयरिंग करना एक ज़रूरी अमल है जो कि बहुत ही पेचीदा काम होता है। इस अमल में मोटर के अंदर की सफाई या फिर उसके अंदर पुर्ज़ों की देखभाल या पुर्ज़ों के अंदर कोई भी फ़नी ख़राबी हो तो उसको दूर करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसी तरीके का एक पंखा हमारे पास मौजूद है जिसके अंदर फ़ॉल्ट है कि वो पंखा चल नहीं रहा है। हम इसको किस तरीके से रिपेयर करेंगे आप देखेंगे इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। तो चलते हैं आज की वीडियो। इलेक्ट्रिकल डीएनए रियलिटी टीवी। जी तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं हमारे पास जो पंखा है इसके अंदर डीसी मोटर लगी हुई है और डीसी मोटर का प्रॉब्लम है। ये हम इस सप्लाई की मदद से आपको चेक करवा के रिपेयर करेंगे ताकि आपकी तसल्ली हो जाए। ये बिल्कुल ख़राब है। ये सप्लाई हमने ऑन कर लिया, ये बटन इसके साथ काम नहीं कर रहा है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है और हम इसको 12 वोल्ट पे सेट कर लेते हैं और इसके बाद इसके साथ हम दोनों क्लिप्स को जॉइंट करते हैं। तो ये देखें, ये इसका मीटर 8 एम्पेयर पे जा रहा है जो कि मोटर की ख़राबी शो करवा रहा है और इसके अंदर से हल्का सा धुआं भी निकल रहा था। तो हम इसको ओपन करते हैं। सबसे पहले आगे की जाली को इसको हम क्लिप्स को ओपन करके खोल लेते हैं और उसके बाद ये वाले हम इसके ब्लेड निकाल लेते हैं। ब्लेड निकालने के बाद इसकी मोटर को खोलेंगे। ये मोटर खोलने के बाद ये देखें, ये थोड़ी बहुत जब घूमती है तो ये फंसती भी है मोटर, इसलिए हम इसको ज़्यादा नहीं घुमाएंगे ताकि अंदर से कोई नुकसान ना हो जाए। और उसके बाद ये दोनों स्क्रू अच्छे तरीके से खोलेंगे। खोलने के बाद हम इसको मोटर को निकाल लेंगे इजीली। ये मोटर के स्क्रू खोलने के बाद हमने मोटर को बाहर निकाल लिया है। ये इसके आगे जो प्लास्टिक की शाफ्ट लगी हुई है हम उसको भी निकालेंगे। उससे पहले हम दोनों ये क्लिप्स को रिमूव करेंगे तो ये हमारी मोटर की पिछली जो प्लेट है वो निकल आएगी। हम उसको निकालेंगे बिल्कुल इजी तरीके से। ये शाफ्ट हमने सबसे पहले साइड पे कर देनी है और उसके बाद ये प्लेट बाहर निकाल ली है। ये देखें, मोटर वैसे तो बहुत ज़्यादा लोड पड़ने की वजह से जली हुई है और अंदर से देखें इसके कम्यूटेटर के साथ जो कार्बन लगते हैं, कार्बन वाली जो पतरी है वो बिल्कुल घिस चुकी है और इसका कार्बन साथ में है ही नहीं है। तो इसका मतलब है इसी की वजह से ये हमारा जो मसला था ये पतरी टूट चुकी है। हम इसको किस तरीके से रिपेयर करेंगे, उससे पहले हम इस रेगमार की मदद से इसके कम्यूटेटर को अच्छे तरीके से साफ़ कर लेते हैं ताकि ये हमारे कम्यूटेटर का मसला जो वो बाद में प्रॉब्लम ना करे। इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा कार्बन जमा हुआ है, वो हम इसको साफ़ करने के बाद ग्रीस करने के बाद आपको दिखाते हैं, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ये देखें, अच्छी तरह से साफ़ हो चुका है। इसके अंदर एक जीरी भी बन चुकी है, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उसके बाद हमें चाहिए एक इस तरह की कॉपर की पतरी जो कि इस साइज़ में आपने काट लेनी है। तो काटने के बाद हमने ये देखें इस तरीके से साइडों पे थोड़ी तिरछी कर लेनी है। तिरछी करने के बाद चौड़ाई वाली साइडों से प्लास की मदद से हमने इस तरह से बेंड कर लेनी है जो कि हमारी ब्रशेस की पतरी के अंदर फिक्स हो सके। इस तरीके से आपने इसको बेंड करना है। बेंड करने के बाद हमने इसको कार्बन वाली पतरी के साथ जॉइंट करना है। जॉइंट किस तरीके से करना है वो भी हम आपको बता देते हैं। तो ये देखें, हमने इस तरीके से इसको लगा लेना है और थोड़ा सा आगे की तरफ से गुलाई कर लेनी है ताकि ये ब्रशेस के साथ घिसने के बाद फ़ौरन से टूट ना जाए और घिसने में थोड़ी टाइम लगे और ज़्यादा देर तक चल सके। तो इसके बाद हमने इसके बुश के अंदर ऑयल डाल लेना है और उसके बाद हमने इस मोटर की शाफ्ट को इसके अंदर लगा के घुमा के चेक कर लेना है। बहुत ही इजी तरीके से घूमनी चाहिए जिस तरह से ये घूम रही है। तो हमने इसको अब फिट करना है। फिट करने के लिए हमने ये शाफ्ट के ऊपर भी ऑयल लगा लेना है और उसके बाद आगे वाले बुश के अंदर हमने शाफ्ट को रख के इस प्लेट को जो कि ये नक्के बने हुए हैं, नक्कों के बराबर करके हमने इसको फिट कर लेना है।
तो हमने यहाँ पे फिट कर लिया है। अब इसके जो तो लॉक मोटर को बने बंद हुए करने हैं, के बाद जो हमने हम बोले थे इसको लॉक बने हुए मुकम्मल हैं, तरीके इसको भी से हमने फिटिंग कर लेनी है। पंखे के बेंड अंदर कर हमने देना है अंदर पंखे की की तरफ, और जाली के उसमें अंदर सबसे प्लास्टिक पहले की इसको सॉकेट भी लगा देंगे। लगा लगाने के लेना बाद है ये स्क्रू देखें, की ये मदद वाले से। जिस नट्टे तरह से हमने हमने स्क्रू इसके तो खोले थे अंदर की तरफ मोड़ इस देंगे। स्क्रू की मदद से हम इसको फिट कर लेंगे। यहाँ पे सुराख बराबर करके हमने इनके दोनों स्क्रू मोटर के इसके अंदर लगा देने हैं, और 4 मुंह वाले पेचकस के साथ ये हम इसको अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। तो हमने इनको अच्छे तरीके से टाइट करने के बाद इसके ऊपर ब्लेड लगाने हैं। ये जो प्लास्टिक वाली शाफ्ट हमने लगाई है उसके ऊपर, तो ब्लेड लगाने के बाद हम इसके ऊपर वाली जाली लगाएंगे। ये ब्लेड हमने इस तरीके से लगा लिए हैं और इसके ऊपर हमने जाली लगा लेनी है। तो ये मेन जाली लगाने के बाद हमने इसको टेस्ट करना है। आई होप कि ये हमारी मोटर बिल्कुल ओके हो चुकी है। तो हम टेस्ट करने के बाद आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों लाइट तो बंद हो चुकी है। अब हम इसको चेक करवा के आपको दिखाते हैं। सोलर पे हमने इसको चलाया है, तो ये आपके सामने बिल्कुल अच्छी स्पीड के साथ ये पंखा चल रहा है। आई होप कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें, ताकि आपको आने वाली हमारी तमाम नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले मौजूद हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा।